हमारे युवा भाइयों के लिए, जो भाई हमारा जिम करते हैं या फिर अपने डाइट को मेंटेन करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये डील रहने वाली है। जी हाँ, सही सुना आपने। अब मिक्सर, जूसर, ग्राइंडर सबसे सस्ते रेट में प्रसाद कम्युनिकेशन पे आ गया है, तो उसको आप फाइनेंस भी करा सकते हो और नॉर्मल ले जा सकते हो। वारंटी 2 साल की रहने वाली है। हमारे प्रोडक्ट की वारंटी आपको 2 साल की मिलेगी। तो आराम से चने पीसो, शेक बनाओ, मैंगो शेक बनाओ, बनाना शेक बनाओ, पी के बॉडी सॉडी बनाओ। लेकिन हाँ, परचेजिंग प्रसाद कम्युनिकेशन करना ना भूलो। तो जल्दी से आओ प्रसाद कम्युनिकेशन पे और अपना प्यारा गिफ्ट भी ले जाओ।